my palm in his. And I asked him, I said, sir, you're a cricketer, you're an athlete. With this kind of a body, how do you still manage to move? So he said, I developed this body so that I can hit harder. So I said, even I'm a cricketer, what do you think I should do? He says, hit harder and work out. I think that's when my obsession for fitness began. And of course, it began with not going to the gym, because then we were very clear that till 18 you shouldn't go to a gym, and only after 18 and things, which I believe is all bull. Because you know, when you do if it's a shift fit and functional training, I believe children of the age of 2 also should start doing it, because basically you need to control your hand-eye coordination. So for a child, even if it's dribbling a ball, it's very, very important, because the hand and eye need to coordinate. So that's when my fitness journey started. And then we didn't have gym, so I started reading. I read Arnold Schwarzenegger's Encyclopedia, where he was probably one of the only instructors who said, train hard, and if it works for you, that is what is good for you. You know, there is form, there is something called form, but if that form doesn't work for you, change it, twist it, but let it work for you. So I guess Sir Vivian Richards and this one when it came to fitness. The mind aspect. Because if you actually see every single training program, whether it's in India or overseas, everyone's focus is on how to make you fitter, which is either stronger, either make you run faster, jump higher, lift more weights, get more grip, lose weight. But no one really talks about the mind. And I think that is what separates us. I mean, the people who believe in the mind aspect, who've been practicing, all our trainers in Smash have been practicing, our trainers in Juhu and Bandra have been practicing, all the contestants of the India Wrestling Champion, the 1 month that we were there, Brinda did a lot of sessions with them, because it's very important for a competitor to understand what is winning, and there is nothing as losing. So, because a lot of people, when they lose, they take it very seriously upon themselves. They get totally demoralized. So the whole idea of the mind program for athletes was to make them understand what sport is, what competition is. And the same thing we do for corporate, same thing we do for the average person also. So the mind aspect is what sets us apart from all the other training principles that are there. Otherwise, we're doing exactly the same. Push-ups and pull-ups have been going on since God knows what, the Greeks, the Romans, way before that. देखिए, पहली बात तो मेरा मानना है कि आप किसी को कुछ बोलने से आप कभी इन्फ्लुएंस नहीं कर सकते, लेकिन आप जो करते हैं वो बच्चे देख कर सीखते हैं। 100 चीज़ें आप अपने बच्चों को बोलो, बेटा ये कर, ये कर, ये कर, ये कर, ये कर, लेकिन वो देखेगा पिताजी को और फॉलो करेगा पिताजी को और माँ को। तो आई बिलीव मेरी लाइफ ही फिटनेस है, मेरी पैशन ही फिटनेस है। तो जब मेरी पैशन वो है, वो ऑटोमेटिकली उनमें कहीं ना कहीं आ ही गया है। और वो रेगुलर ट्रेनिंग करते, सही खाना खाते, और जैसे जैसे शिव ने कहा, माइंड ओवर बॉडी। अब मैं बार बार माइंड इसलिए कहता हूँ क्योंकि देखिए, आप आपकी डेली की ज़िंदगी में आप चल रहे हो, भाग रहे हो, दौड़ रहे हो, बस के पीछे पकड़ रहे हो बात, आपने कभी एहसास नहीं किया होगा कि मेरे दो पाँव हैं, मेरे दो हाथ हैं। लेकिन जब चोट लगती है तो माइंड आपको बोलता है कि चोट लगी हुई है, संभाल के चलो। It's the mind that reminds you ki there is a certain part of my body that exists. Agar dard hai to wo aapko bata dega dard hai, aur aapko agar usne keh diya ki dard hai lekin kaam karte raho, wo dard ko aap overpower kar rahe ho. Aur meri niji zindagi mein yahi hua. 26 saal industry mein aaya tha pehli film, non actor kaha logon ne mujhe, wooden kaha. Maine death defying stunts karne chalu kiye, तब लोगों ने कहा पागल है ये यार, एक्शन हीरो है। चोट लगी लेकिन 5 फिल्मों के लिए एक साथ शूटिंग कर रहा है, डॉक्टर के पास जाने का भी मौका नहीं रहता था। डॉक्टर कहते थे सर्जरी, लकड़ी बांध के काम चला लेता था। माई बॉडी हैज लर्न्ड, माई माइंड हैज टॉट माई बॉडी दैट यू हैव टू ओवरकम ऑल दिस, क्योंकि तुम्हारे पास ऑप्शन है नहीं। तो आई थिंक इट इज जेन्युइनली इज माइंड ओवर बॉडी, माइंड ओवर बॉडी, माइंड ओवर बॉडी। ज़्यादा
एथलीट, दोनों एथलीट्स हैं, दोनों स्विमर्स हैं, दोनों एथलीट्स हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आई थिंक आहान बहुत ही छोटी उम्र से मार्शल आर्ट्स में, एमएमए में उसको बहुत ही इंटरेस्ट था, तो कहीं ना कहीं आहान इज आई वुड से फिटर, लेकिन आहान को शौक ज़्यादा है एज कम्पेयर टू आतिया, लेकिन फिटनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो मैं 9 out of 10 शायद दोनों को दूँ, क्योंकि वो खाने के मामले में, सोने के मामले में, हर चीज़ में वो बिलीव करते हैं, तो फॉर मी इट्स कंप्लीट. बॉडी इम्पोर्टेंट हो चुकी है, तो आप उसको डिनाई नहीं कर सकते. डिमांड और सप्लाई की बातें हैं, पहले किराने की दुकान थे, आज आप हम मॉल में बैठे हुए हैं, वो रिक्वायरमेंट है लोगों की. और पहले जब मैं किसी प्रोड्यूसर के ऑफिस में जाता था तो कहीं ना कहीं कहते थे यार इसको रिलेशनशिप में डाल दो, बॉडी शॉडी उसकी बहुत ज़्यादा है. लेकिन आज अगर हीरो किसी ऑफिस में जाए तो बोलेंगे यार बॉडी शॉडी बना, हीरो बनना है कि क्या बनना है, तो इट इज़ द रिक्वायरमेंट. और मेरा मानना है कि ये बहुत ही अच्छा है, अपने क्राफ्ट के साथ साथ अगर ये खूबसूरत बॉडी आप बना के निकलो तो एक पर्सनालिटी का इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा होता है. मैं अपने पिताजी के रेस्टोरेंट चलाया करता था, मार्शल आर्टिस्ट था, फिट रहता था, कहीं भी पुलिस स्टेशन में मेरी एंट्री होती तो इंस्पेक्टर ऑटोमेटिकली बोलता था बैठिए सर बैठिए. और अगर एक टोंड वाला रेस्टोरेंटर जाता था तो बोलते क्या हुआ तुम दुकान रात तक खुद. रिस्पेक्ट, एक अच्छी फिजिक जब एक एंट्री होती है एक रूम में तो अपने आप आपकी नज़र वहाँ चले जाती है. तो आई बिलीव हैविंग अ गुड बॉडी एंड हैविंग अ गुड पर्सनालिटी इज़ अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ द माइंड गेम, क्योंकि इट प्लेज विद अदर पीपल्स माइंड, दे स्टार्ट बिलीविंग कि ये कुछ अलग है. आई थिंक इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. आउटस्टैंडिंग. शिव और वृंदा हमेशा से मेरे साथ, आई थिंक पिछले 2-3 साल से जुड़े हुए हैं, यू नो, मेरे सर्विस के साथ टाटा स्काई फिटनेस पर. एंड ये एक ऐसा फॉर्मेट है जहाँ माइंड ओवर बॉडी डेफिनेटली है. जितनी हमें हमारी फिजिकल स्ट्रेंथ की ज़रूरत है उतनी हमें मेंटल स्ट्रेंथ की ज़रूरत होती है. और मेरा मानना है कि एक सेशन करने के बाद जब इंसान बाहर निकलता है सडनली उसे एक नई सी एनर्जी आ जाती है उसकी ज़िंदगी में और उसके जहन में. तो आई थिंक ये फंक्शनल ट्रेनिंग और शिव फिट का जो प्रोग्राम है एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी प्रोग्राम है. जैसे कि मैंने कहा शिव और वृंदा हमारे मेरे साथ पहले भी जुड़े हैं, इंडियाज़ असली चैम्पियन में वो मेंटोर्स भी है इन बच्चों के लिए. और उस शो में आप देखोगे कि शिव और वृंदा का इम्पैक्ट कितना है उस बच्चों पर, हम लोगों का इम्पैक्ट उनकी ज़िंदगी पर कैसे इम्पैक्ट किया है. वो आए हैं बच्चों की तरह, अच्छे एथलीट्स, लेकिन जाएंगे चैम्पियन बन के. मतलब यही कि हर एक में वो चैम्पियन है, बस उसे पहचानने की और निकालने की ज़रूरत है, जो हम हमारे शो में किए हैं और जिसका बहुत बड़ा हिस्सा आई थिंक शिव और वृंदा है, कि हर रोज़ उन्हें इंस्पायर करना, कभी गिव अप करने की आदत न डालना. इसलिए ये शो भी मेरे लिए मेरे दिल के बहुत ही करीब है, क्योंकि मैं स्टार्स को लेके हम मैदान में नहीं उतरे, हम आम बच्चों को लेके मैदान में उतरे हैं, सिग्नेचर के साथ उतरे हैं, और वादा करता हूँ कि ये बच्चे ऑटोग्राफ्स देते हुए बाहर निकलेंगे. यानी हम स्टार्स क्रिएट करेंगे इन बच्चों का.
यू नो आई थिंक मेरा मानना है कि सबसे इम्पॉर्टेंट बात है, अगर आपको अपने लाइफ पे कंट्रोल करना है तो पहले नींद की बहुत ज़रूरी होती है. तो नींद आपको तब आएगी जब आप नींद की गोलियां लेंगे, तब नहीं. जब आप एक्सरसाइज करोगे तब, और जब आपका इंटरनेट जब बंद होगा तब. रात को आप इंटरनेट बंद कर दीजिए, मोबाइल बंद कर दीजिए, और देखिए 6 बजे तक 7 बजे तक ऐसी नींद आएगी आपको, आपको लगेगा कि ये कौन सी गोली मैंने खा ली. तो बेसिकली बच्चों को मेरा यही बोलना है कि कंप्यूटर से निकलिए, क्योंकि कहीं ना कहीं ये बच्चे जब दुनिया के सामने आते तो उनको पता नहीं चलता कि मैं कैसे बिहेव करूँ, क्योंकि उनकी दुनिया है लाइक्स डिसलाइक्स ट्रोलिंग. चलिए बच्चे लेजी हो रहे हैं, लेकिन बच्चों में इतनी खुन्नस कहाँ से आई मुझे समझ में नहीं आता. क्यों इतनी गाली गलोच हेट्रेड, क्यों ना हम सबको सबसे सीख कर उन्हें अप्रिशिएट नहीं करते. आई थिंक ये बदलाव लाना चाहिए, और ये बदलाव तब आ सकता है जब ये बाहर निकलेंगे, किसी स्पोर्ट में इन्वॉल्व होंगे. हार क्या होती है, जीत क्या होती है, उसे वो महसूस करेंगे, तब ये बदलाव उनमें आएगा. और इसलिए मैं कहूँगा कि जिम मत जाइए, लेकिन दौड़िए, स्विमिंग कीजिए, क्रिकेट खेलिए, फुटबॉल खेलिए, बैडमिंटन खेलिए, वॉलीबॉल खेलिए, लेकिन खेल कूद बहुत ही ज़रूरी है. माँ बाप के लिए एक वार्निंग है कि 2 या 3 साल के बच्चों को आप मॉलीकॉडल करके घर पे मत रखिए, बाहर भेजिए बाहर खेलने के लिए, तब जाके इंसान बनेंगे और अपने पैरों पे खड़े रहेंगे. अमिताभ बच्चन, अनिल कपूर, अक्षय कुमार, सलमान खान, अजय देवगन, क्योंकि फिजिकली मेंटली भी फिट है और बहुत ही अजाइल और एक्टिव भी है. टुडेज जेनरेशन में काफ़ी बच्चे हैं जो अच्छे हैं. देर इज सूरज पांचोली, देर इज टाइगर श्रॉफ, वरुण धवन, सिद्धार्थ. आई थिंक आजकल के सारे बच्चे एक्स्ट्राऑर्डिनरी, फिजिकली बहुत ही स्ट्रॉन्ग, फिजिकली बहुत ही कॉन्शियस और बहुत ही प्रोफेशनल. सुपर्ब. आई थिंक बहुत ही एंटरटेनिंग फिल्म. अनीस बज़मी, तो यू कान गो रॉन्ग. अनिल कपूर, अर्जुन कपूर, ग्रेट कॉम्बिनेशन. अर्जुन की दोनों लुक्स, सरदार और रेगुलर, बहुत ही प्यारा. स्क्रिप्ट मुझे पता है, बहुत ही इमोशनल भी है और साथ साथ फनी भी है. और अतिया की चॉइस है, और मैं खुश हूँ कि अतिया ने एक कमर्शियल फिल्म चूज़ किया, क्योंकि वो भी चाहती थी कि उसकी रीच छोटे सेंटर्स में भी जाए और दूर दूर तक पहुँचे. तो एक्साइटेड एंड लुकिंग फॉरवर्ड.